ओके। हाँ दोस्तों, महाराष्ट्र में इस बार विधानसभा का चुनाव जो हुआ था उसमें उद्धव ठाकरे सरकार ने अपनी सरकार बनाई, जिसमें मंत्रियों के द्वारा 6 प्रभाग बांटे गए, 6 विभाग दिए गए। नागपुर के महाराष्ट्र के नागपुर में इस वक्त विधानसभा की परिषद चालू है, जिसमें कई प्रकार के मुद्दों को लेकर के, किसान के मुद्दों को लेकर के, बेरोजगारी के मुद्दों को लेकर के कई मुद्दे ऐसे उठाने चाहिए। लेकिन इस वक्त राहुल गांधी के द्वारा दिए गए मैं सावरकर नहीं हूं इसलिए मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा, इस मुद्दे को लेकर के दोनों सरकारों के बीच में काफ़ी हंगामे के बीच में सरकार को इस वक्त की कार्रवाई को रोकना पड़ा, जिस वजह से किसानों की आत्महत्या, युवाओं के लिए बेरोजगारी का मुद्दा, ऐसे कई मुद्दे जो सरकार द्वारा उठाने थे, विपक्ष द्वारा सत्ता पक्ष को बता करके हावी होना था, इन्हीं कारणों के वजह से वे नहीं उठा पाए, जिस वजह से सरकार को कल तक के लिए स्थगित करके कार्यक्रम को आगे बढ़ाना पड़ा। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे पीछे सहयोगी आपको दिखा रहे हैं, पूरे मीडियाकर्मी कई नेताओं से बात करने के लिए खड़े हैं। कई नेतागण यहाँ पे हैं, सत्ता पक्ष के, विपक्ष के लोग खड़े हैं, जो यह जानने के उत्सुक हैं कि सरकार का अगला कदम क्या होगा, जिसके तहत वो आगे अपनी कार्रवाई को सिद्ध करेगी। इस वक्त ये सरकार को ये साबित करना है कि वो कितनी काबिल सरकार है, और अपने सरकार को ये साबित भी करना है कि किस तरह वो जनता के मुद्दों को लेकर के सभी के सामने आएगी और सभी को एक साथ लेके त्रिशंकु सरकार, जो शिवसेना, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस के बीच में जिस प्रकार की केमिस्ट्री इस बार देखी गई है, आगे कितने वर्षों तक वो कायम रहेगी, ये देखने का विषय होगा। हमारे अच्छी दुनिया के न्यूज़ पोर्टल के साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, शुक्रिया, थैंक यू।